நமோ சித்தாணம் நமோ ஆயிரியாணம் நமோ வஜாயாணம் நமோ லோயே சவ்வசாரணம் ஏசு பஞ்ச நமோ யாரோ சவ் பாவ பநாசனோ மங்களாணம் ச சவ்வேசு கர்மம் ஹோயி மங்களம் சத்தாரி மங்களம் ஹரிஹந்தா மங்களம் சித்தா மங்களம் சாஹு மங்களம் கேவலி பணத்தோ தம்மோ மங்களம் சத்தாரி லோகுத்தமா ஹரிஹந்தா லோகுத்தமா சித்தாலோகுத்தமா சாஹூலோகுத்தமா கேவலி பணத்தோ தம்மோலோகுத்தமா சத்தாரி சரணம் பவஜாமி ஹரிஹந்தே சரணம் பவஜாமி சித்தே சரணம் பவஜாமி சாஹு சரணம் பவஜாமி கேவலி பணத்தம் தம்மம் சரணம் பவஜாமி குணஸ்தான் விவேச்சன் கே ஆதார் சே யஹாம் ஹம் லோக் கல் தக் பஹலே குணஸ்தான் கி சர்ச்சா அபேக்ஷித விஸ்தார் சே கர் சுகே ஹே சௌதே குணஸ்தான் ஹே ஔர் சௌதே குணஸ்தானோ மே பஹலா குணஸ்தான் மித்யாத்வ ஜோ கி உல்டி மான்யதா கா நாம் ஹே இஸ் மித்யாத்வ குணஸ்தான் மே அந்திம் சரணோ மே அபன்னே கல் கமனாகமன் சம்பந்தி பாத் தேக்கி தி வோ பாத் ஏக பார் புனஹ ஸ்மரண ரக்னே யோக்ய ஹே க்யோங்கி ஜித்னா இன் பாத்தோ கோ ஆப் தோஹராயேங்கே உத்னா ஹி யே பாத்தே யாத் ரஹ பாயேகி மே உம்மீத் கர்த்தா ஹூ வேசே தோ யே சப் பாத்தே யாத் ஹோனி சாஹியே ஆப் பதா சக்தே ஹே கி மித்யாத்வ குணஸ்தான் சே டைரக்ட் கமன் கஹா ஹோ சக்தா ஹே சப்சே ஊபர் யதி ஜாயே தோ மித்யா திருஷ்டி ஜீவ் டைரக்ட் கஹா பஹுஞ்ச சக்தா ஹே சாத்வே குணஸ்தான் மே உஸ்கே லியே கோயி ஷர்த் ஹே க்யா சாத்வே குணஸ்தான் மே பஹுஞ்ச்னே கே லியே பாஹர் மே 28 மூல குணோ கா நிரதிசார் பாலன ரூப் திரவ்ய லிங்க ஹோனா சாஹியே யே அனிவார்ய ஷர்த் ஹே அச்சா அநாதி மித்யா திருஷ்டி பஹுஞ்சேகா யா சாதி மித்யா திருஷ்டி பி பஹுஞ்ச சக்தா ஹே யா சாதி பஹுஞ்சேகா யா அநாதி பி பஹுஞ்ச சக்தா ஹே கோயி பி ஹோ அநாதி ஔர் சாதி மித்யா திருஷ்டி கா கோயி பேத நஹீ ஹே அச்சா பஹலே குணஸ்தான் சே சீதா சட்வே குணஸ்தான் மே பி ஜா சக்தே ஹேன் நஹீ க்யோங்கி பஹலே சாத்வே மே ஜாயேங்கே ஃபிர் சட்வா கிர்தே சமய ஆதா ஹே மத்லப் கிர்தே சமய கா மத்லப் சாத்வே தக் பஹுஞ்ச் கர்கே ஃபிர் சட்வா ஆயேகா ஃபிர் சட்வா சாத்வா சல்தா ரஹேகா லேகின் பஹலே குணஸ்தான் சே டைரக்ட் ஜப் பி ஜாயேங்கே யா நீச்சே சே ஜப் பி ஊபர் சடேங்கே தோ டைரக்ட் சாத்வே மே சட பாயேங்கே சட்வே சாத்வே மே சே அச்சா இஸ்ஸே நீச்சே டைரக்ட் பாஞ்ச்வா ஹோ சக்தா ஹே பாஞ்ச்வா நீ ஹோ சக்தா பஹலே சே பாஞ்ச்வா ஹோ சக்தா ஹே உஸ்கே லியே கோயி ஷர்த் வ்ரதி ஹோனா சாஹியே வ்ரதி ஹோனா ஜரூரி ஹே உஸ்கே லியே ஹேனா அச்சா பஹலே சே சௌதா ஹோ சக்தா ஹே பஹலே சே தூசரா பஹலே சே தூசரா நீ ஹோ சக்தா ஔர் பஹலே சே தீசரா ஹோ சக்தா ஹே ஜெய ஹே பஹலே சே தீசரா ஹோ சக்தா ஹே ஹா ஆப்னே ஐசா சுனா ஹோகா லேகின் ஹம்னே கல் ஔர் குச் சுனாயா தா சௌதே சே தீசரா ஆதா ஹே ஸோ தோ ஹே ஹீ லேகின் பஹலே சே பி தீசரா ஆ ஜாதா ஹே லேகின் ஏக உஸ்கே சந்தர்ப் மே நியம் ஹே கி வோ அநாதி மித்யா திருஷ்டி ஜீவ் கோ நஹீ ஹோ சக்தா
सादी मिथ्या दृष्टि जीव के जीवन में हो सकता है। तीसरे गुण स्थान में आने के लिए अनिवार्य शर्त है सम्यक मिथ्यात्व कर्म प्रकृति का उदय। मिथ्यात्व, सम्यक मिथ्यात्व, सम्यक मोहनी, दर्शन मोहनी की तीन प्रकृतियां है ना, तो इसमें जो बीच वाली प्रकृति है जिसका नाम है मिश्र, मिश्र प्रकृति का उदय आए तो मिश्र गुण स्थान हो। ये मिश्र प्रकृति अनादि मिथ्या दृष्टि के जीवन में है ही नहीं, मतलब आपको ये जान करके आश्चर्य ही नहीं हो सकता है, बहुत आश्चर्य होगा कि 148 कर्म प्रकृतियों में से कुछ प्रकृतियां ऐसी है जो प्रकृतियां बंधती ही नहीं है लेकिन उदय में आती है। आपको लगेगा ये क्या कह रहे हो आप, मैंने पहले ही कह दिया था, सुनकर के आपको आश्चर्य लग सकता है बहुत से लोगों को। 148 कर्म प्रकृतियों में से सभी प्रकृतियां बंधन योग्य नहीं है, बंधन योग्य सिर्फ 120 और उदय योग्य 148। क्या कह रहे हो, ये 120 बंधे और 148 उदय में आए, ऐसा कैसे हो सकता है? 28 कहां से आई फिर? ये प्रश्न तो होता है ना हमारे मन में, ऐसा ही स्वरूप है, उसका कारण बतलाता हूं आपको। 28 प्रकृतियां ऐसी है जो 28 प्रकृतियां बंधती नहीं है, बंधती और कुछ है और फिर परिवर्तित होकर के दूसरे रूप से ये 28 उदय में आती है, ठीक है? जैसे मैं बतलाऊं आपको, बंधता है मिथ्यात्व, दर्शन मोह में मिथ्यात्व कर्म बंधता है। अब बंधा तो एक, उदय में भी मिथ्यात्व ही आता है, लेकिन जो सम्यक दृष्टि हो जाते हैं वे मिथ्यात्व के तीन टुकड़े कर देते हैं। बांधा तो था मिथ्यात्व, अंदर में बंधे हुए में हो गए तीन टुकड़े, जिसमें से एक बड़े वाले पीस टुकड़े का नाम था मिथ्यात्व, दूसरे का नाम सम्यक मिथ्यात्व, तीसरे का नाम सम्यक मोहनीय। अभी जो सम्यक मिथ्यात्व और सम्यक मोहनीय थे ना, ये दोनों बंधे नहीं थे। ख्याल में आ रही है बात? बंधे नहीं, वो उदय में आएंगे। उदय में कब आएंगे? टुकड़े होने के बाद। इसका मतलब अनादि मिथ्या दृष्टि के जीवन में सम्यक मिथ्यात्व और सम्यक मोहनीय का सद्भाव ही नहीं है। ख्याल में आ रही है कुछ बात? नहीं आ रही इस ख्याल में? देखो, दर्शन मोहनीय के तीन भेद हैं, इतना तो पता है, मिथ्यात्व, सम्यक मिथ्यात्व, सम्यक मोहनीय, सम्यक चारित्र। क्या कह रहे हैं? हाँ, सम्यक प्रकृति भी उसे ही कहते हैं। मिथ्यात्व, सम्यक मिथ्यात्व, सम्यक प्रकृति मिथ्यात्व कहें या सम्यक मोहनीय कहें, एक ही बात है, दो नाम मिलते हैं इनके, बराबर। ये किसके भेद बतलाए मैंने? दर्शन मोहनीय के, बराबर। अब ये तीन टुकड़े जो दर्शन मोहनीय के हुए हैं, ये अनादि मिथ्या दृष्टि के जीवन में नहीं है। जब इस जीव को सम्यक दर्शन की प्राप्ति होती है तब तीन टुकड़े होते हैं ये, अनादि मिथ्या दृष्टि जीव के जीवन में एक ही है, अकेला मिथ्यात्व। तो बंधा तो था मिथ्यात्व, क्लियर, और सम्यक दर्शन हो गया। तो सबसे पहले सम्यक होता है औपशमिक सम्यक्त्व, अनादि मिथ्या दृष्टि जीव को सबसे पहले जो सम्यक्त्व होता है उसका नाम है औपशमिक सम्यक्त्व, बराबर। तो सुरेश भाई क्या होगा औपशमिक सम्यक्त्व होते ही? दर्शन मोह के तीन टुकड़े हो जाएंगे, ठीक है। अब जो तीन टुकड़े हो गए, अब तीनों में से कोई भी उदय आ सकता है। पहले एक था, अब उदय तीन में से कोई भी आ सकता है, मतलब अंदर बंधने के बाद में उनमें परिवर्तन हो गया। ख्याल में आई बात? जैसे ये दो प्रकृतियां बढ़ गई, इसी तरह से 26 प्रकृतियां और हैं। वो कौन सी हैं? सुन लो आप, फिर कहोगे कि बताई नहीं आपने।
तो 16 प्रकृतियां तो है स्पर्श रस गंध वर्ण की, स्पर्श रस गंध वर्ण की 4 प्रकृतियां बंधती है, या तो स्पर्श बंधेगा, रस बंधेगा, गंध बंधेगा या वर्ण बंधेगा। स्पर्श, रस, गंध और वर्ण, अब ये जो 4 बंधी ना, इनके उत्तर भेद हैं, टोटल मिलाकर के 20 प्रकृतियां हैं। कितनी है? 20 है। तो बंधती 4 हैं और उदय में 20 आती हैं, तो 16 बढ़ गई। ख्याल में ये बात, स्पर्श, रस, गंध, वर्ण, बंधी तो 4 और उदय में आते समय 20 होकर के उदय में आई। जैसे स्पर्श उदय में आई तो स्पर्श कर्म प्रकृति का उदय आने पर आपको हल्का, भारी, रूखा, चिकना, कड़ा, नरम, ठंडा, गरम 8 रूप से उदय में आ सकती है। वो स्पर्श कर्म प्रकृति कैसे उदय में आएगी? तो इसी तरह से रस गंध वर्ण, रसना, ग्रहण, चक्षु, ये सब उसमें लगा सकते हैं अपन। तो 16 ये बढ़ गई, 2 वो बढ़ गई थी, 18 हो गई। अच्छा, 5 शरीर कर्म बंधता है और बंधन और संघात ये उदय में भी आता है, शरीर से रिलेटेड है ये। 5 शरीर, 5 बंधन, 5 संघात, नाम कर्म की प्रकृतियां ये। तो बंधता 5 है, शरीर बंधता है, शरीर कर्म प्रकृति बंधती है और उदय में शरीर भी आता है, बंधन भी आता है और संघात भी आता है, तो 10 ये बढ़ जाती है। तो कुल इस तरह से 28 कर्म प्रकृतियां ऐसी है जो बंधती तो नहीं है लेकिन उदय में आती है। उनमें से ये 2 कर्म प्रकृतियां ये भी है, सम्यक मिथ्यात्व और सम्यक्त्व मोहनी है, जो बिना बंधे उदय में आती है, लेकिन उदय में उसी के आएगी जिसके सत्ता में होगी, जिसके सत्ता में होगी तभी तो उदय में आएगी। उदय में होने के पहले अस्तित्व तो चाहिए, हमारे तो अस्तित्व ही नहीं है। इसलिए अनादि मिथ्या दृष्टि जीव कभी भी तीसरे गुणस्थान में नहीं जा सकता। अनंत भाई, पहले गुणस्थान से तीसरा गुणस्थान अनादि मिथ्या दृष्टियों का नहीं हो सकता। अब सादी मिथ्या दृष्टि मतलब 3 टुकड़े करके दोबारा मिथ्या दृष्टि हुआ है, सादी मिथ्या दृष्टि का मतलब क्या हुआ? कठिन लग रहा है कुछ? हाँ, ये इधर ही पूछ लिया करो आप, कोई बात नहीं, तो औरों को भी किसी को शंका हो तो सब समाधान हो जाए। हम लोग कौन से मिथ्या दृष्टि है हमें पता नहीं है, एक्चुअली ये पता भी नहीं लग सकता। क्यों, आपको तीसरे में जाने का विकल्प है क्या? तो सीधा चौदहवें में, पहले से तो डायरेक्ट 7वें में जाते, इससे ऊपर तो जाते नहीं है। हाँ, तो पहले से चौथे की बात सोचें, गिरने वालों की बात क्यों सोचें अपन। चलिए, तो इस तरह से 28 कर्म प्रकृतियां हो गई जो बंधन योग्य नहीं है। कई तरह की विचित्र बातें हैं, देखो 148 कर्म प्रकृतियों में से और विचित्र बात बतलाऊं आपको, तो कितनी प्रकृतियां पुण्य रूप है और कितनी पाप रूप है मालूम है आपको? 148 कर्म प्रकृतियों में से कितनी पुण्य प्रकृतियां हैं और कितनी पाप प्रकृतियां हैं? हम्म, 68 प्रकृतियां तो है पुण्य रूप और 100 प्रकृतियां हैं पाप रूप। कितने में से? 148 में से। आपको लगेगा ये क्या कर रहे हो आप, समझ में नहीं आ रहा है, है? ये कैसा गड़बड़ है, ये नहीं, कैसा उलटपटांग है। 148 कर्म प्रकृतियां कर्मों की, सबको पता है ना, ज्ञानावरणी की 5, दर्शनावरणी की 9, मोहनी की 28, अंतराय की 5, वेदनी की 2, नाम कर्म की 93, गोत्र की 2 और आयु कर्म की 4, ये कुल हो गई 148। अब 148 को अपन ने बांटा है पुण्य में और पाप में, तो 148 का बंटवारा किया तो पाप में चले गई 100 और पुण्य में आ गई 68। ये जैन दर्शन का गणित है,
हाँ, तो जो स्पर्श रस गंध वर्ण वाली जो प्रकृतियां थी ना, 20 प्रकृतियां, वे 20 कर्म प्रकृतियां हैं तो 20 ही, लेकिन वो पुण्य प्रकृतियों में भी शामिल होती हैं और बंटवारा करते हैं तो पाप में भी शामिल होती है। जैसे कृष्ण वर्ण कर्म प्रकृति, काला रंग, अब ये कर्म प्रकृति का उदय आए तो किसी के लिए ये कर्म प्रकृति का उदय पुण्य रूप हो सकता है और किसी को वो सुहाए नहीं तो पाप रूप हो सकता है, ठीक है ना। जैसे समझ लीजिए मिष्ट रस, मीठा स्वाद, मीठा रस, अब ये प्रकृति तो एक है मीठा रस, लेकिन इसको पुण्य में रखें कि पाप में रखें, तो दोनों जगह रखो, किसी को मीठा पसंद होगा और किसी को नहीं पसंद होगा, तो नहीं पसंद होगा उसके पाप का उदय, जिसको पसंद होगा उसके पुण्य का उदय। किधर रखें, बतलाओ, उसको पुण्य माने के पाप माने। 20 कर्म प्रकृतियां ऐसी है जिनको दोनों तरफ रख करके वो 148 में से 168 निकल गई। बहुत सारी बातें हैं इस तरह की, कभी अपना वो कोई विषय नहीं है, कभी प्रसंग हुआ और कभी ऐसी चर्चा हुई तो अपन उन सब के बारे में डिटेल में बात करेंगे। अभी मुझे ये बतलाना है कि जिस जीव के जीवन में सम्यक मिथ्यात्व कर्म प्रकृति का सद्भाव है वो जीव होता है सादी मिथ्या दृष्टि। अब यदि उस सादी मिथ्या दृष्टि के जीवन में मिश्र प्रकृति का उदय आ गया तो गुणस्थान पहले से तीसरा, बस ठीक है। तो ये तो हो गई पहले गुणस्थान से गमन संबंधी प्रक्रिया, पहले से तीसरा, पहले से चौथा, पहले से पांचवा, पहले से डायरेक्ट सातवां। आगमन कहां कहां से होता है, पहले में छठवे से आ गया सीधा। हाँ बहुत अच्छा है, अच्छी बात है, याद होना चाहिए इस तरह से, औरों को भी होना चाहिए सबको। छठवे से डायरेक्ट पहले में आ सकता है, पांचवे से, चौथे से, तीसरे से और दूसरे से भी, ठीक है ना। माने कितना इजी हो गया ये तो, पहले गुणस्थान में कहां कहां से आ सकता है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सब लाइन से है, कहीं से भी आ सकते हैं इस तरह से। ये नहीं डायरेक्ट, नहीं डायरेक्ट नहीं, यहां जो गमन आगमन के अंतर्गत अपन चर्चा करेंगे, अभी दूसरे गुणस्थान में भी बात करेंगे, तीसरे में, चौथे में, सब में बात करेंगे, डायरेक्ट कहां से आ सकता है, वाया दूसरी जगह होकर के आए वो नहीं, ठीक है। तो ग्यारहवें से पहले गुणस्थान में कोई नहीं आ सकता, उसको बीच में कई जगह रुकना पड़ेगा, रुकते रुकते ही आएगा वो। चलिए ये हुई गमनागमन के संदर्भ में बात, और इसी संदर्भ में इसके बारे में प्रकाश में अभी जब दूसरा लेने वाला हूं ना, आपको जल्दी हो तो जल्दी प्रकाश डाल दूं। अब जब दूसरा और तीसरा आ ही रहा है अपने क्रम से, है ना, तो अपन क्रम से, क्योंकि आज दूसरे के का तो समाधान हो जाएगा आपका, तीसरे का कल हो जाएगा। चलिए ये और इसके अंदर कुछ एक महत्वपूर्ण बातें थी जो विशेष अपेक्षा से विचार में है, और इधर भी ये कही थी, देखिए आप, विशेष अपेक्षा से विचार पेज नंबर 83 पर, एक इंद्री से असैनी पंचेंद्री तक के सभी जीव पहले गुणस्थान वाले होते हैं, ठीक है, क्लियर है ना। एक इंद्री से असैनी पंचेंद्री तक सभी, कौन सा गुणस्थान होगा, चींटियों का कौन सा गुणस्थान है और मच्छरों का कौन सा गुणस्थान है और कॉकरोच का कौन सा गुणस्थान हो सकता है। महेश जी साहब सिर्फ आपके लिए प्रश्न, सही सही बताना है, क्यों, सकारण उत्तर दीजिए, क्या कारण है, आपने कैसे कह दिया पहला, मैंने तो बतलाया ही नहीं, आप बतलाओ, इतने लोगों में से कोई कह सकता है मैंने पिछले तीन दिनों में, आज तीसरा दिन है चौथा दिन है शायद, इतने दिनों में मैंने एक भी दिन ये नहीं कहा कि कॉकरोच के पहला गुणस्थान होता है, आपने कहां पढ़ा,
अब देखिए यार क्या करें, इसमें अन्याय क्या है। नहीं एक बात है, उसको चांस भी नहीं है गुणस्थान बढ़ने का और आपको चांस है। अब यदि आप अपना लेवल उसके जैसा ही बनाए रखना चाहते हो या आगे बढ़ना चाहते हो, ये आपके हाथ में है। मच्छर जितनी हैसियत है अभी, मतलब कारण बतलाता हूं, कारण से अपने को पता होना चाहिए। जितने भी जीव एक इंद्रिय, दो इंद्रिय, तीन इंद्रिय, चार इंद्रिय होते हैं और असैनी पंचेंद्रिय होते हैं, जितने भी जीव, वो सभी जीव नियम से मिथ्या दृष्टि ही होती है। मिथ्यात्व अवस्था में ही जन्म लेते हैं और सम्यक दर्शन की प्राप्ति भी उनको नहीं हो सकती है। सैनी पंचेंद्री जीव सम्यक दर्शन की प्राप्ति कर सकता है बस। तो इससे नीचे जितने भी जीव होंगे सैनी पंचेंद्रिय से नीचे, पुष्पा आंटी बराबर ना, वो सब पहले गुणस्थान वाले होंगे। अब दो चार बात आप पूछ लेना जरा घर पर, है ना, ये कॉकरोच की मत पूछना लेकिन। हाँ ये तो क्लियर हो गया ना आपको, पता है कैसे जाने हम कि कौन सा जीव कौन से इंद्रिय है? कोई क्राइटेरिया है क्या, कोई मोटा मोटा कोई ऐसा पहचानने के लिए? अभी समझ लो आप बिच्छू के बारे में पूछा, मान लीजिए पुष्पा आंटी ने जाकर के पूछ लिया कि बिच्छू निकला है ये अभी यहां, ये कितने इंद्रिय है? चक्कर में पड़ गए अपने, कितने इंद्रिय होगा वो? अब जब इंद्रिय का पता नहीं है तो हम तो कह देंगे कि चौथे गुणस्थान वाला हो सकता है, हमें क्या पता। बहुत मोटा मोटा उसको 100% नहीं समझना, रफ समझने के लिए एक क्राइटेरिया अपन बना सकते हैं कि ऐसे जीव एक इंद्रियों के संदर्भ में जो पृथ्वी जल अग्नि वायु वनस्पति रूप हैं, वो तो एक इंद्रिय बराबर ख्याल में आते हैं हमारे को। जल कायिक है, अग्नि कायिक है, वनस्पति है, पेड़ पौधे हैं, ये सब एक इंद्रिय समझ में आते हैं। दो इंद्रिय जीवों में ऐसे जीव होंगे जो जीव गमन कर सके रेंग करके, है ना, लेकिन काटते नहीं हो। समझ में आ रही है? अब इसमें इल्ली, लट, गजाई, ये ऐसे जो जीव हैं जो रेंग करके चलते हैं ना, आपके चावलों में हो गई, तो अब वो कैसी है? वो दो इंद्रिय है, वो कैसी है? वो रेंग करके चलती है, बहुत बड़े नहीं, ऐसे सर्प पर समझ लेना आप, सर्प अजगर आप मान लो तो गड़बड़ हो जाएगी, इसलिए मैंने कहा वो बात 100% नहीं लगाना। तो ये तो क्या हुए, दो इंद्रिय इस तरह के जीव। तीन इंद्रिय जीव कौन होंगे? जो काटते हैं लेकिन चलते हैं, ठीक है ना, जैसे चींटी हो गई लेकिन उड़ने की सामर्थ्य नहीं, उड़ने की सामर्थ्य आती चार इंद्रिय हो जाएगा। काटते हैं लेकिन उड़ते नहीं है। अब कौन कौन से जीव आएंगे इसमें? चींटी है, खटमल है, जूं है, हैं? इस तरह के जो जीव हैं वो सब कितने इंद्रिय होंगे? जैसे बिच्छू है, हैं? कंचला है, काटते हैं और मतलब दस्ते हैं, डंक मारते हैं, उड़ते नहीं है लेकिन ये जीव, ये सब कितने हैं? तीन इंद्रिय जीव। क्या नहीं, बिच्छू की आंखें नहीं होती, बिच्छू की आंखें नहीं होती। अब चार इंद्रिय जीव कौन होगा कि जिसमें उड़ने की सामर्थ्य आ जाएगी? कीट, पतंगा, मच्छर, भौंरा, तितली, हैं, स्पाइडर, चिड़िया। वो तो बड़े हो गए, वो तो पंचेंद्रिय हो गए, मैं तो छोटे छोटे जीवों की बात कर रहा हूं भाई, उनमें अपन पहचानने की बात कर रहे हैं। जो बड़े बड़े दिखते हैं आपको वो तो सब सैनी पंचेंद्रिय हैं। ये जो मैंने आपको थोड़ा सा एक क्राइटेरिया दिया है सिर्फ एक जनरल पहचानने के लिए, क्या चीज? स्पाइडर उड़ते हैं। हाँ मतलब वो चक्षु इंद्रिय है, चार इंद्रिय है वो, उड़े नहीं, उड़े चार इंद्रिय, चार इंद्रिय है, लटक जाती है मतलब जंप भी करती है ऐसा। इस तरह से ये मोटा मोटा मैंने बतलाया और ये सब के सब मिथ्या दृष्टि होते एक इंद्र, मतलब पहले गुणस्थान वाले होते हैं। ये इंद्रियों की चर्चा की, गुणस्थानों की नहीं।
नहीं नहीं तो मैं कल पूछूं तो आप कहो कि मकड़ी को आपने साहब कल तो चार चौथे गुणस्थान वाला कहा था। मैं यदि बात करूं चींटी के बारे में तो चींटी को तो आपने तीसरे गुणस्थान वाला कहा था कल, गड़बड़ हो जाए सब। ये सब इंद्रियों की चर्चा है और एक इंद्रिय से लेकर असैनी पंचेंद्री की तक के सब पहले गुणस्थान वाले हैं। ठीक है, फिर प्रश्न ऐसा उठाया यहां 19 नंबर का प्रश्न है कि संगी जीवी सम्यक दर्शन प्राप्त क्यों कर सकता है, ऐसा क्या नियम है? असैनी पंचेंद्री तक के जीव उनको सम्यक दर्शन क्यों नहीं हो सकता? तो कहा देखिए सम्यक दर्शन प्राप्त करने के लिए मन होना जरूरी है, जिसका इतना क्षयोपशम होगा ना वही सम्यक दर्शन की प्राप्ति कर पाएगा। सैनी पंचेंद्रिय जीव ही सम्यक दर्शन की प्राप्ति करने में समर्थ है, इससे कम नहीं। फिर और बहुत सारी शर्तें बतलाई है जो भी जान लेना उचित है, 83 नंबर के पेज पर ही नीचे देख लीजिए, ये बहुत सुंदर प्रकरण है इसलिए मैं एक बार आप लोगों को पढ़ देता हूं। यहां पहले तो भव्य होवे सम्यक दर्शन के लिए बहुत सारी शर्तें लगा दी है, इसमें से कुछ जितनी आपको याद रह जाए। दूसरा, क्योंकि अभव्य को सम्यक्त्व नहीं होता। फिर बात कही चारों ही गतियों में सम्यक्त्व उत्पन्न होता है परंतु मन सहित संगी को ही उत्पन्न हो सकता है, असंगी को उत्पन्न नहीं हो सकता। उसमें भी परिणाम विशुद्ध होने चाहिए, लेश्याएं शुभ होनी चाहिए, अशुभ लेश्याओं में नहीं होगा। फिर नीचे उतर जाओ एक लाइन नीचे, संकलेश परिणामों में सम्यक्त्व नहीं होता। फिर आगे जागते हुए को होता है, सोते हुए को नहीं होता। ठीक है, पर्याप्त के होता है, अपर्याप्त अवस्था में नहीं होता। संसार का तट जिनके निकट आ गया है, जो निकट भव्य हो और जिसका अर्ध पुद्गल परावर्तन काल से अधिक संसार भ्रमण शेष हो उसे भी सम्यक्त्व तो नहीं होता। मैंने सम्यक दर्शन प्राप्ति के लिए कितनी शर्तें लगा दी, संसार परिभ्रमण का काल अर्ध पुद्गल परावर्तन से कम हो, संगी पंचेंद्रिय हो, पर्याप्तक हो, जागृत अवस्था में हो, भव्य हो, है ना, ज्ञानोपयोग में हो, सोया हुआ नहीं हो, इतनी सारी शर्तें इन्होंने लगा दी है यहां। फिर आगे कुछ इसी तरह की बातें और कही है जिनमें कुछ विशेष ध्यान देने योग्य नहीं है। आप ये 3 नंबर के बाद वाला जो पैराग्राफ है दया वाला, यहां से पढ़ता हूं, ये बहुत महत्वपूर्ण बातें हैं। दया, सज्जनता, परोपकार, देश सेवा तथा सामाजिक कार्य इत्यादि लौकिक कार्यों से समाज में श्रेष्ठ हो जाना, यश प्राप्त कर लेना अलग बात है और तत्वज्ञ बनकर मोक्ष मार्गी हो जाना अलग बात है। बोलो, आत्मार्थी धर्म मार्गी का लौकिक यश प्रतिष्ठा आदि से कुछ भी संबंध नहीं है। ऐसा नहीं कि किसी की यश प्रतिष्ठा वही बातें जो अपन पिछले दिनों में की है अपन ने, इसका यश बहुत है, ये तो बहुत सज्जन है, ये तो बहुत परोपकारी है, ये तो बहुत सेवा करता है, नहीं ये बहुत अच्छा वर्कर है, तो इससे गुणस्थान का संबंध नहीं है भाई। उसमें यश प्रतिष्ठा मिले, सम्मान मिले, लोग प्रशंसा करें, तारीफ करें, बहुत महिमा गाएं, तो इतना सब कुछ होने पर भी उसका कोई गुणस्थान नहीं बदल जाएगा। फिर देखिए लौकिक में अतिशय महान व्यक्ति मिथ्या दृष्टि हो सकता है, बहुत प्रतिष्ठित, बहुत सम्मान प्राप्त, वो मिथ्या दृष्टि हो सकता है। और समाज में जैसे कोई पहचानता ही न हो, अतिशय उपेक्षित हो, वह भी मोक्ष मार्गी हो सकता है। बोलो, वह व्यक्ति बिल्कुल चुपचाप पीछे आकर के बैठे शांति से, कोई उसे जानता ही नहीं है, किसी को पता ही नहीं है, हो सकता है वो सम्यक दृष्टि। इसका मतलब यह नहीं है कि हर चुपचाप पीछे बैठने वालों को सम्यक दृष्टि समझ लें, आप भले पीछे बैठे हैं चाहे आगे बैठे हैं, आप तो सर्व परिचित हैं। यहां बिल्कुल अनजान व्यक्तियों की बात, जिनका कोई ख्याति प्रतिष्ठा नहीं है, यश प्रतिष्ठा नहीं है, मान सम्मान नहीं है, उपेक्षित है, लोग जानते नहीं है, पता नहीं कौन है, हम तो जानते नहीं, हाँ आ जाते हैं कभी कभी चुपचाप आके बैठ जाते हैं, जिनके बारे में ये भी पता नहीं है कि कितना ज्ञान, कितना क्षयोपशम है, सम्यक दृष्टि हो सकते हैं।
देखिए लौकिक में अतिशय महान व्यक्ति मिथ्या दृष्टि हो सकता है और समाज में जिसे कोई पहचानता न हो अतिशय उपेक्षित हो वह भी मोक्ष मार्गी हो सकता है। संक्षेप में इतना समझ लेना चाहिए कि पूर्वबद्ध पुण्योदय के कारण मात्र से कोई धार्मिक नहीं हो सकता। तो पुण्य के उदय से प्रशंसा तो यशस कीर्ति कर्म का उदय था इसलिए प्रशंसा मिल रही थी, अपयश कीर्ति का उदय हो तो निंदा होती है। फिर देखिए और अच्छी बातें कही, मिथ्या दृष्टि मनुष्य गर्भ काल सहित 8 वर्ष पर्यंत मिथ्यात्व नष्ट करने में असमर्थ रहता है, उसके बाद में सम्यक दर्शन की प्राप्ति कर सकता है। इसलिए अपने को निरंतर इस बात का प्रयास करना चाहिए, जैसा आप कह रहे थे ना कि मच्छर और हम एक ही हो गए कॉकरोच और हम, ऐसे हम कहना चाह रहे हैं 8 वर्ष का बालक सम्यक दर्शन की प्राप्ति कर सकता है। हमें विचार करना चाहिए अपने आप के बारे में कि 8 का कर सकता है और मैं 60 का हो गया फिर भी अभी तक नहीं हो रहा है, क्या बात है। चिंता होती है ना कभी, ऐसी चिंता होनी चाहिए। इस तरह की चिंता अपने को क्यों नहीं होती है, अपने को ऐसा विकल्प क्यों नहीं आता है। आप सोचिए अपना बच्चा 3 साल का हो जाए और जवान से एक शब्द भी नहीं बोलता हो तो अपने को कितना विकल्प आता है। 3 साल का हो गया अभी तक बोलता ही नहीं है, अभी तक इसको बोलना ही नहीं आता है। बोलो 3-4 साल का हो गया और अभी तक चलता नहीं हो, घुटनों के बल चलता हो तो आपको कितना तीव्र विकल्प आता है। आपका बच्चा 15 साल का हो गया और उसको साइकिल चलाना नहीं आता तो आपको कितना तीव्र विकल्प आता है। अरे अभी तक साइकिल चलाना नहीं आता, 15 साल का हो गया, ये तो उसको आना चाहिए, ये तो इस उम्र में तो आ ही जाना चाहिए। तो ऐसे आचार्य देव कह रहे हैं 8 साल का बालक सम्यक दर्शन ले सकता है तो 60 का हो गया अभी तक विकल्प नहीं आ रहा। जो काम 8 वर्ष की उम्र में हो जाना चाहिए, ये सब बातें मैंने ऐसी ही कही ना जिनका अपन ने लगभग क्राइटेरिया बना रखा है कि हाँ भाई इतने में तो हो ही जाना चाहिए। साल भर का बच्चा है तो लगभग कुछ ना कुछ तो चलने लगे धीरे धीरे, हम मानते हैं 1.5-2 साल का हो गया तो अब तो उसको कुछ ना कुछ तो बोलते रहना चाहिए, थोड़ा थोड़ा तो बोलना आ ही जाना चाहिए उसको। तो हमने हमारा माइंड सेट किया हुआ है ऐसा। आचार्य देव कह रहे हैं कि आपको सम्यक दर्शन की प्राप्ति 8 वर्ष की उम्र में प्राप्त हो जाए ऐसी पात्रता प्रकट हो गई थी, फिर क्या हुआ, क्यों नहीं विकल्प आ रहे हैं, क्यों नहीं प्रयास कर रहे हैं। 5 साल का बालक बोलता नहीं हो, 3 साल से बोल नहीं रहा है, आपको कितने विकल्प आते हैं, डॉक्टर के जाते हैं कि नहीं। तो यहां भी सम्यक दर्शन की प्राप्ति नहीं हो रही, इतनी उम्र हो गई तो डॉक्टर के पास जाने का विकल्प आता है कि नहीं, इलाज के लिए क्यों नहीं हो रहा है। इसलिए ध्यान रखने योग्य बहुत महत्वपूर्ण बात है ये। इस तरह की कुछ बातें इन्होंने यहां कही है और अन्य गतियों के अंदर 8 वर्ष की मर्यादा नहीं है, सब गतियों के अंदर अलग अलग प्रकार की मर्यादा कही है सम्यक दर्शन की प्राप्ति के लिए। 8 वर्ष की सीमा तो मनुष्य गति के जीवों के लिए है। अब आ जाइए दूसरे गुणस्थान के ऊपर, सासाधन सम्यक गुणस्थान। ये क्या है ये, हाँ बोलो। तट माने किनारा, हाँ नहीं आया होगा, ऐसा होगा क्या लिखा है, का आ गया है। या। हो। देखो ये पूरा एक वाक्य है, ये कहां तक ये है ना, सब जगह पर इन्होंने फुल स्टॉप लगाए हुए हैं तो फुल स्टॉप नहीं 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 सही है, फुल स्टॉप से फुल स्टॉप तक वाक्य पढ़ना है आपको, कॉमा लगा हुआ है ना बीच में, वो वाक्य पूरा नहीं है वहां, हाँ कंटिन्यू है। संसार का तट जिसके निकट आ गया है, जो निकट भव्य है, जिसका किनारा नजदीक आ गया है वो निकट भव्य है ना, निकट भव्य माने अर्ध पुद्गल परावर्तन काल से कम जिसका बचे, किंतु ये कह रहे हैं जिसका अर्ध पुद्गल परावर्तन काल से अधिक संसार शेष हो, वो निकट भव्य भी दिख रहा है लेकिन अर्ध पुद्गल परावर्तन से लंबा समय है, उसको भी निकट भव्य कह दिया है लेकिन सम्यक्त्व की प्राप्ति नहीं हो पाएगी उसको, अभी नहीं होगी, उस मर्यादा के अंदर आएगा तो सम्यक्त्व की प्राप्ति हो सकती है।
देख लीजिए जितने भी वाक्य है ना सबके अंदर पुलिस स्टॉप तक के वाक्य लिए हैं, पहले भी देख सकते हैं इसी तरह की बात। पर्याप्त क्यों होता है? अपर्याप्त अवस्था में नहीं होता, जागते हुए को होता है, सोते हुए को नहीं होता, संकलेश परिणामों में सम्यक उत्पन्न नहीं होता। ठीक है, सब जगह मतलब वो एक एक वाक्य जो दिया है वो उससे रिलेटेड है। चलो फिर भी ये बात बराबर है जो आप समझ रहे हैं ना कि जिसका संसार का समुद्र का किनारा नजदीक आ गया है उसको हो जाता है, वैसे भी लगा सकते हैं उस चीज को। दूसरे गुणस्थान का नाम है सासाधन, पेज नंबर 87। दूसरे गुणस्थान का नाम सासाधन सम्यक्त्व है। यह गुणस्थान औपशमिक सम्यक्त्व के साथ ऊपरिम गुणस्थानों से नीचे गिरते समय पतन के काल में होता है। दूसरा गुणस्थान कब होगा? पतन के काल में, इसका मतलब चढ़ते समय नहीं होगा, गिरते समय ही होगा दूसरा। एक और नियम, औपशमिक सम्यक्त्व के साथ, इसका मतलब दूसरे गुणस्थान में आने वाला जीव औपशमिक सम्यक्त्व वाला ही होना चाहिए। ऊपर भी हो भाई, पांचवे वाला हो, छठे सातवें वाला हो, तो छठे से भी आ सकता है, लेकिन कौन होना चाहिए? औपशमिक सम्यक्त्व वाला होना चाहिए, क्षयोपशम वाला नहीं और क्षायिक वाला भी नहीं। समझ में आ गई ना? इतनी बात याद रहेगी, दूसरा गुणस्थान गिरते समय होगा और औपशमिक सम्यक्त्व से गिरते समय होगा। ये दो बातें याद रखनी है, इन बातों को आप बार बार दोहराएंगे तो पक्की होंगी, और पक्की होंगी तो फिर वो स्मृति में रहेंगी आगे, इतनी पक्की तो हो ही जाए कि वो धारणा तक चले जाए। अवग्रह या अवाय से काम नहीं चलेगा, जब तक धारणा में नहीं जाएगा तब तक वो बात याद नहीं रहेगी आपको। नहीं तो अगले साल आऊंगा तो फिर मैं पांचवा गुणस्थान लेने की जगह पहला ही लेना पड़ेगा। ठीक है ना? तो आगे तो अपन पांचवे में आ जाएंगे अगले साल, तो अगले साल कौन से गुणस्थान में आएंगे अतुल भाई? अपन पांचवे में आ जाएंगे ना, बिल्कुल आ ही जाना चाहिए, भावना तो ऐसी हो कि अपन पंचम गुणस्थान में आ जाए। फिर दूसरा गुणस्थान मिथ्यात्व के बाद सीधा प्राप्त क्यों नहीं होता, ऐसा प्रश्न किया, उचित भी है। पहले यदि दूसरा गुणस्थान है और पहला गुणस्थान मिथ्यात्व था तो मिथ्यात्व से सीधा दूसरा गुणस्थान होना चाहिए भाई, ये कह रहे हैं नहीं। और यदि नहीं होता तो फिर इसको दूसरा नंबर क्यों दिया, जब जिसके बाद में होता है उसके बाद में रखते इसको, नंबरिंग डालना तो अपने हाथ की बात थी, हम थोड़ी ना कह रहे हैं कि 14 से 13 गुणस्थान कर दो, 14 ही रखना, लेकिन आगे पीछे तो कर सकते हो सुविधा की दृष्टि से। सबसे पहले मिथ्यात्व गुणस्थान, फिर सम्यक्त्व गुणस्थान, फिर मिश्र गुणस्थान, फिर सासाधन गुणस्थान, अब उसमें क्या दिक्कत है बोलो? नहीं, क्योंकि सासाधन परिणाम मिथ्यात्व के ज्यादा नजदीक है, इसलिए मिथ्यात्व के बाद में रखा, मिथ्यात्व के नजदीक परिणाम है। और दूसरी बात, और इस दूसरे गुणस्थान वाले का नियम है कि वो नियम से पहले में ही आता है, इसलिए अत्यंत नजदीक होने के कारण पहले के तत्काल बाद में इसको रखा गया है। हाँ फिर समस्या हो जाएगी ना, फिर भी नहीं रख सकते क्योंकि फिर वो चढ़ते समय नहीं आएगा, फिर वो चौथे से उतरते समय आएगा तो गड़बड़ हो जाएगी बात। अच्छा एक और प्रश्न, ये यहाँ उपशम सम्यक्त्व की ही बात क्यों कही, क्षयोपशम सम्यक्त्व और क्षायिक सम्यक्त्व वाले की बात क्यों नहीं कही? क्या उनके दूसरा गुणस्थान नहीं हो सकता? क्षायिक का तो सवाल ही नहीं है, है ना, क्योंकि क्षायिक सम्यक दृष्टि जीव तो गिरता ही नहीं है, क्षायिक सम्यक दृष्टि तो ऊपर ही चढ़ेगा जाएगा, तो चौथे से नीचे कभी नहीं आएगा वो क्षायिक सम्यक दृष्टि। तो साहब क्षयोपशम वाला तो आ सकता है दूसरे गुणस्थान में? नहीं आ सकता। कौन? अभी वो तो अलग बहुत दूर की बातें हैं, है ना, कल भी नहीं आएगी। हाँ हाँ, वो तो अपन चर्चा में ही रहेगी, इस पंचम काल में श्रेणी चढ़ना तो संभव नहीं है।
है ना, क्योंकि शुक्ल ध्यान इस पंचम काल में होता नहीं है। तो अभी हम क्या बात कहना चाह रहे हैं कि क्षयोपशम सम्यक्त्वी चौथे गुणस्थान वाला वो दूसरे में क्यों नहीं आता। उसका कारण ये है कि दूसरे गुणस्थान में आने के लिए अनंतानुबंधी क्रोध मान माया लोभ में से किसी का उदय चाहिए। क्या कहा? दूसरे गुणस्थान के लिए अनिवार्य शर्त है, बिल्कुल कंपलसरी है, 100% नियम है, अबाधित नियम है, बिल्कुल यहां लिख लेना दूसरे गुणस्थान के बारे में, अनंतानुबंधी क्रोध मान माया लोभ में से किसी का उदय आने पर ही औपशमिक सम्यक दृष्टि जीव को दूसरा गुणस्थान होता है। अब ये चर्चाएं ऐसी है सुरेश भाई, जो इनको इसी तरह से याद रखनी पड़ेगी। नियम है ये, करणानुयोग माने धर्म काटा, करणानुयोग की चर्चा माने धर्म काटा, करणानुयोग की चर्चा माने, तो आपको लगेगा कि ये तो बहुत कठिन है करणानुयोग की चर्चा, लेकिन मैं कई बार ऐसा कहता हूं कि करणानुयोग की चर्चा माने बिना बुद्धि वालों के लिए। तर्क नहीं लगाना, बुद्धि नहीं लगानी, अपना दिमाग नहीं लगाना, माथा नहीं मारना उसमें। करणानुयोग की चर्चा किसके लिए? अब जैसा कहा वैसा मान लो यार, कुछ कुछ अपने दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। एक कह दिया ना दूसरे गुणस्थान में कौन, कि अनंतानुबंधी का जिसके उदय आए वो दूसरा गुणस्थान, बस खत्म। अब इसमें ना आपकी चलेगी ना मेरी चलेगी, कुछ नहीं, बल जो कह दिया तो कह दिया, हो गया। ये कितना सरल है, कितना आसान है, बोलो जो कहा है उसको वैसे की वैसे सुनना है और मानना है, हां में हां मिलानी है। करणानुयोग का मतलब जो कहा है उसको वैसे ही स्वीकार कर लो। अब अनंतानुबंधी का उदय क्षयोपशम सम्यक्त्वी के क्यों नहीं आ सकता? क्योंकि क्षयोपशम सम्यक्त्व माने, आपको पता है सम्यक दर्शन का संबंध सात कर्म प्रकृतियों से है, जानते हैं ना आप लोग, पीछे भी जानते हैं क्या कोई? राजेश भाई, सम्यक दर्शन का संबंध सात कर्म प्रकृतियों से है, अनंतानुबंधी क्रोध मान माया लोभ मिथ्यात्व सम्यक मिथ्यात्व और सम्यक प्रकृति। ये सात प्रकृतियों का यदि क्षय हो जाएगा तो क्षायिक सम्यक दर्शन, इन सात प्रकृतियों का उपशम हो जाएगा, अनादि मिथ्या दृष्टि है तो पांच ही होगी उसके, सम्यक मिथ्यात्व और सम्यक मोहनी नहीं होगी, तो पांच ही होगी। तो इन सात कर्म प्रकृतियों का उपशम से उपशम सम्यक्त्व, इन सात के क्षय से क्षायिक सम्यक्त्व, और इन सात में से चार का क्षय तीन का उपशम, क्या वो क्षय उपशम सम्यक्त्व, पांच का क्षय दो का उपशम वो क्षय उपशम, छह का क्षय एक का उपशम वो क्षय उपशम। दिन में जो हमने क्षय उपशम की बात की थी वो यहां लागू नहीं होगी, वो क्षय उपशम एक भाव था। क्या क्षयोपशम भाव में चर्चा की जाती है ज्ञानावरणी दर्शनावरणी और अंतराय कर्म की, और मोक्ष मार्ग में क्षयोपशम की चर्चा की जाती है मोहनीय कर्म के क्षयोपशम की। समझ में आया? चार घातिया कर्म है ना, चार घातिया कर्मों में से ज्ञानावरणी दर्शनावरणी और अंतराय, इन तीन का क्षयोपशम तो सर्व संसारी जीवों के, ठीक है। अब मोहनीय कर्म का क्षयोपशम वो सम्यक्तियों के होगा, ज्ञानियों के होगा। ख्याल में आ गई बात? तो दर्शन मोहनी कर्म और चारित्र मोहनी की ये चार, अनंतानुबंधी क्रोधमान माया लोभ, इन सात कर्म प्रकृतियों के क्षय और उपशम से क्षयोपशम सम्यक दर्शन होता है। अब इनमें क्या नियम है कि अनंतानुबंधी क्रोधमान माया लोभ का क्षय और बाकी तीन का उपशम, समझ में आ गई बात? क्षयोपशम सम्यक्त्व, अनंतानुबंधी क्रोध मान माया लोभ का क्षय और बाकी का उपशम। अब इसको दूसरा गुणस्थान कैसे होगा, क्योंकि अनंतानुबंधी क्रोध मान माया लोभ तो है ही नहीं, उदय कैसे आएगा? नहीं समझ में आई बात? चौथे गुणस्थान वाले क्षयोपशम सम्यक दृष्टि के जीवन में अनंतानुबंधी क्रोध मान माया लोभ उसके सत्ता नहीं है, इसलिए वो उदय में नहीं आ सकती। जो होगा वही तो निकलेगा,
जो सोया होगा वही तो उठेगा, तो वो सत्ता में ही नहीं है, इसलिए उसके दूसरा गुणस्थान संभव नहीं है। ये महत्वपूर्ण बात यहाँ जानने योग्य है। नहीं नहीं नहीं, या तो क्यों लगाया आपने, औपशमिक सम्यक्त्व या तो क्षयोपशम में बदल जाएगा या मिथ्यात्व में आ जाएगा, क्षायिक में नहीं बदलता औपशमिक। हाँ क्षय अपशमिक क्षायिक बदलता है। अच्छा अब शंका क्या है, नहीं आएगा क्योंकि क्षयोपशम सम्यक्त्व हो गया उसको, नीचे गिरेगा ही नहीं। क्यों नहीं गिरेगा, तीसरे में आ सकता है ना, फिर तीसरे से पहले में आ जाएगा, पर दूसरे में नहीं, दूसरे में नहीं आएगा। क्षयोपशम सम्यक्ति चौथे से डायरेक्ट पहले में आ सकता है, चौथे से तीसरे में आकर के फिर पहले में आ सकता है। हाँ जो तीसरे में आएगा वो दूसरे में नहीं आएगा, ये क्रम नहीं है। ऐसा नहीं है कि साल चौथे से तीसरे में, फिर तीसरे से दूसरे में, फिर पहले में, ऐसा नहीं होता है। चौथे से तीसरा फिर पहला, या फिर चौथे उपशम सम्यक्ति से दूसरा और फिर पहला, ख्याल में आ गई बात, या सीधा पहला। हाँ क्षयोपशम सम्यक्ति की स्थिति क्या है कि या तो उसके विसंयोजना हो गई है, ठीक है ना, या उसके क्षय हो गया है। क्षय भी कैसी स्थिति बनेगी, उसमें वापस तो आ सकता है उसके, लेकिन वर्तमान में नहीं है, इसलिए वो उदय में नहीं आ सकता। क्षयोपशम सम्यक्ति ने इस रूप में उसको कर दिया है कि अब वो उदय में नहीं आ सकता। हाँ वो वापस आ सकती है उसके, क्षायिक सम्यक दृष्टि जीव के वापस नहीं आ सकता, क्षयोपशम वाले के वापस आ सकता है, ठीक है ना। लेकिन नहीं, लेकिन क्षयोपशम वाले के नहीं आएगा ना, अभी मिथ्यात्व में आने के बाद में आ जाएगा। क्षयोपशम की अवस्था में अनंतानुबंधी क्रोध मान माया लोक का उदय नहीं आ सकता, क्योंकि क्षयोपशम के काल में इनका उदय आ जाएगा तो गुणस्थान दूसरा मानना पड़ेगा। ये कहां आया, देखिए वो चौथे गुणस्थान की चर्चाएं हैं, है ना, अभी तो दूसरे की बात कर रहे हैं अपन। दूसरे गुणस्थान में कौन आ सकता है, सिर्फ इतनी बात, तो हमने कहा उपशम सम्यक्त्वी आ सकता है, बस इतना याद रखना है अपने को। आ जाएगी, बिल्कुल आ जाएगी, ऐसा ही है स्वरूप, नहीं वो तो आएगी। इसमें कुछ एक और कोई इसके लिए विशिष्ट शब्द भी दे सकते हैं अपन, देखो अनंतानुबंधी कशाय की सत्ता नहीं है, उसके अनुदय है, उसका अप्रशस्त उपशम, अनंतानुबंधी का अप्रशस्त उपशम या विसंयोजना, बस अनंतानुबंधी की उसने विसंयोजना कर दी। विसंयोजना का अर्थ क्या होता है, विसंयोजना जानते हैं क्या चीज है, जैसे मान लीजिए वैद्य जी ने हमारे को दवाई दी और एक पुड़िया बना करके दे दी, कभी लिया अपने वैद्य जी से दवाई, वो ये उन्होंने कहा कि एक पुड़िया है इसकी चार बना करके ले लेना, दिन में चार, बराबर। अब हमने चार पुड़िया बना दी उसकी, अब फिर चार पुड़िया बनने के बाद में दवाई ली हमने वहां काउंटर पर, हमने वैद्य जी से कहा वैद्य जी साहब ये चार बार लेनी है ना, थोड़ी सी तेज है खांसी, तो वैद्य जी ने कहा एक काम करो, ये जो चार है ना, चार की जगह तुम तीन कर लो, क्या तो चार बार में नहीं, ये तीन ही बार में लेनी है, तो क्या करेंगे बोलो आप। कोई भी एक उठाकर उसका जो मेटेरियल था उसका थोड़ा थोड़ा तीनों में डाल दिया और उसको खत्म कर दिया, समझ में आ गई बात। तो ये जो खत्म हुआ है फर्स्ट वाला, उसमें से उसमें और उनमें जो मिला दिया, उसको कहते हैं विसंयोजना। विसंयोजना मतलब अन्य में उसका मेटेरियल, उसके परमाणु दूसरे में मिलाकर उसको खत्म कर देना, वो विसंयोजना कहलाता है। तो अनंतानुबंधी की विसंयोजना करता है वो, यदि अनंतानुबंधी की विसंयोजना हो गई तो अब वो चौथी पुड़िया है ही नहीं,
जिसमें से फल मिले, जिसमें से उदय में आवे। तो अनंतानुबंधी क्रोध मान माया लोभ का उदय नहीं आने से वो दूसरे गुणस्थान की स्थिति क्षयोपशम सम्यक्ति के नहीं बनती है। हाँ, अप्रत्यय ज्ञान प्रत्यय ज्ञान संज्वलन में इनमें बांटती है। सच में ऐसा ही है भाई, कर्म अंदर में बंधे हुए हैं ना, अंदर में बहुत सारे कर्म परमाणु अनंतानुबंधी के हैं, बहुत सारे अप्रत्याख्यान के हैं, बहुत सारे प्रत्याख्यान के हैं, बहुत सारे संज्वलन के हैं। क्या चीज? जिनकी भी संयोजना होती है उनकी संयोजना भी वापस हो सकती है, तो लेकिन उनका भी क्षयोपशम सम्यक्ति के उदय में नहीं आ सकते। क्षयोपशम सम्यक्ति के अनंतानुबंधी क्रोध मान माया लोभ का उदय नहीं आएगा। हाँ, तो वो अलग चीज है, ठीक है ना। अभी ईश्वर में उदय में नहीं आया इसलिए उनके गुणस्थान दूसरा नहीं हो सकता, है ना। चलिए, यही बात इसमें लिखी भी है, आप एक बार और यहां से पढ़ लीजिएगा, मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ता हूँ। हाँ, उनका अपशम बस वही तो बतलाया ना मैंने अभी, मतलब वो उसका जड़ मूल से उसको नष्ट नहीं कह सकते, लेकिन उसका परमाणु दूसरों में मिल गया, उसका द्रव्य, ऐसा अर्थ है उसका। अतः अनंतानुबंधी का उदय न होने से क्षयोपशमिक सम्यक दृष्टि को भी दूसरा गुणस्थान नहीं होता, बराबर। पहले में आएगा तो फिर हो जाएगा सब, वापस मिल गया उसको, ठीक है। देखिए फिर सम्यक के नाश की चर्चा हो गई, इसके नीचे वाला जस्ट 88 पर ही देखिए, इसके नीचे वाला पैराग्राफ। औपशमिक सम्यक दृष्टि को मिथ्यात्व का अंतरकरण रूप उपशम हुआ है, इस कारण उपशम काल तक तो कदाचित जीव औपशमिक सम्यक दृष्टि रहता है, और उपशम काल में से, ये भी दूसरे गुणस्थान के लिए महत्वपूर्ण बात है, मतलब आप प्रत्येक गुणस्थान के लिए दो चार पॉइंट ऐसे सेलेक्टेड करके निकाल सकते हैं, जब कभी भी उस गुणस्थान की चर्चा आए तो सिर्फ वो तीन चार पॉइंट पढ़ ले में, तो बस आपको समझ में आ जाए ये गुणस्थान क्या है। तो दूसरे गुणस्थान के संदर्भ में एक बात तो ये हो गई कि उपशम सम्यक्त्व से गिरते समय, ये बहुत महत्वपूर्ण था, उपशम से गिरते समय, एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट दूसरे गुणस्थान के लिए जो महत्वपूर्ण है वो है अनंतानुबंधी क्रोधमान मायालोभ में से किसी का उदय, ये कंपलसरी शर्त बतला रहा हूं मैं जो आपको, जो नियम है उसके लिए। तीसरा नियम है उसके बारे में कि औपशमिक सम्यक्त्व से गिरते समय या औपशमिक सम्यक्त्व किसी जीव को है उसका काल होता है अंतर्मूर्त, औपशमिक सम्यक्त्व का काल चौथे गुणस्थान का, चौथे गुणस्थान में औपशमिक सम्यक्त्व का काल कितना है? अंतर्मूर्त। उसके बाद वो काल पूरा हो जाने के बाद या तो वो ऊपर चला जाए क्षयोपशम सम्यक दर्शन, और या फिर वो नीचे गिर जाए, ठीक है। तो क्या कहना है मुझे कि जो अंतर्मूर्त काल था ना औपशमिक सम्यक्त्व का, वो पूरा होने में, पूरा होने वाला है और सिर्फ एक समय शेष बचा है, और अनंतानुबंधी क्रोध मान माया लोभ में से किसी का उदय आ गया, एक समय बचा है, तो उस एक समय के लिए दूसरा गुणस्थान हो जाएगा। तो मिनिमम तो एक समय और मैक्सिमम है छह आवली। क्या कहा? मिनिमम एक समय और उत्कृष्ट छह आवली काल जब शेष बचता है चौथे गुणस्थान में उपशम सम्यक्त्व में, तब इस जीव को अनंतानुबंधी क्रोध मान माया लोभ में से किसी का भी उदय आ जावे
तब दूसरा गुणस्थान होता है। ख्याल में आई बात कुछ? अब पढ़ता हूं यहां पर, आप लोगों को किसी को जल्दी तो नहीं है ना, तो मैं चला सकता हूं ना देर तक? हाँ थोड़ी देर तक तो चला ही सकता हूं, कुछ कुछ विषय तो चलाएं। अब आप लोग थोड़ा देर से आते हैं तो कुछ देर से आने के आपको अधिकार है, तो आना आपके हाथ में, छोड़ना मेरे हाथ में। आने में आप लोग स्वतंत्र हैं तो छोड़ने में हम स्वतंत्र हैं, है ना? नहीं नहीं विषय की दृष्टि से है ना ले लेना चाहिए अपने को। अब कोई बात नहीं है, तो जो होगा सो होगा। देखिए औपशमिक सम्यक दृष्टि को मिथ्यात्व का अंतरकरण रूप उपशम हुआ है, इस कारण उपशम काल तक तो कदाचित जीव औपशमिक सम्यक दृष्टि रहता है। मिल गया ना कहां पढ़ रहा हूं? उपशम काल तक तो वो औपशमिक सम्यक दृष्टि रहता है, और उपशम काल में से औपशमिक सम्यक्त्व के समय में से अंतर्मूर्त काल था उसका, उसमें से एक समय या छह आवली काल शेष रहने पर, मिनिमम एक समय बचे और मैक्सिमम छह आवली शेष बचे पर कदाचित अनंतानुबंधी की उदय उदीर्णा होने से, माने क्रोध मान माया लोभ में से किसी का भी उदय उदीर्णा होने से सम्यक्त्व की वीराधना हो जाने पर उसे सासाधन सम्यक्त्व गुणस्थान हो जाता है, दूसरे गुणस्थान में आएगा। मतलब दूसरे गुणस्थान में आने के लिए अनिवार्य शर्त हो गई अनंतानुबंधी का उदय। देखो मैं ऐसा कह सकता हूं, ऐसा गुणस्थान पूरे 14 पढ़ने के बाद में मैं पूछता हूं इस तरह के प्रश्न कई बार, मैंने तो पूरा कॉन्फ्रेंस पर चलाया दो एक साल पहले, ये आपके यहाँ अमेरिका कनाडा लोगों ने सुना सब, करीब 1.5 साल चला करीब पूरा गुणस्थान विवेचन, माने उसमें क्या स्थिति है, ऐसी स्थिति बतलाओ, ऐसे गुणस्थान के बारे में बतलाओ जिस गुणस्थान में मिथ्यात्व तो नहीं है लेकिन अनंतानुबंधी है, ऐसा कौन सा गुणस्थान है? दूसरा गुणस्थान। जिस गुणस्थान में मिथ्यात्व तो नहीं है लेकिन अनंतानुबंधी का सद्भाव है, वो गुणस्थान कौन सा? कि दूसरा होगा, ये ध्यान रखना है अपने को। अब चूंकि ये उपशम सम्यक्त्व में से जितना काल था ना, जितना बचने पर अनंतानुबंधी का उदय आया था, उतने समय तक दूसरा गुणस्थान रहेगा। जैसे मान लीजिए औपशमिक सम्यक्त्व का अंतर्मूर्त काल था, अब उसमें से लास्ट में किसी के तीन आंवली समय बचा और अनंतानुबंधी का उदय आ गया, तो तीन आंवली के लिए दूसरा गुणस्थान रहा फिर पहले में आ गया। किसी के पांच आंवली शेष बचा और फिर अनंतानुबंधी का उदय आ गया, तो पांच आंवली के लिए दूसरा गुणस्थान फिर नीचे। किसी व्यक्ति को सात आंवली काल शेष बचा है औपशमिक सम्यक्त्व में, तो अनंतानुबंधी का उदय आ गया तो कितना रहेगा? आएगा ही नहीं, कहां है आप लोग? मैक्सिमम छह आंवली, इसमें कहा ना औपशमिक सम्यक्त्व में मिनिमम एक समय और मैक्सिमम छह आंवली। इसका सीधा सीधा सा अर्थ यह हुआ कि दूसरे गुणस्थान का मिनिमम काल एक समय का होता है और मैक्सिमम काल छह आंवली का होता है, ठीक है ना? औपशमिक सम्यक्त्व में से है ये काल। तो ये बातें जो मैंने कही है बस यही महत्वपूर्ण बातें हैं वैसे तो दूसरे गुणस्थान के संदर्भ में। आप कहें तो मैं अभी खत्म कर सकता हूं, लेकिन आगे पढ़ लेते हैं अपन। लेकिन दूसरे गुणस्थान के संदर्भ में सर्वाधिक महत्वपूर्ण बातें स्मरण रखने योग्य, मैं तो कहता हूं कभी गुणस्थानों के संदर्भ में कोई चार्ट बना करके रखो और याद कराने के लिए, तो बस ये पांच बातें याद करा दो और कहो तेरा दूसरा गुणस्थान का काम हो गया। कुछ एक गमना गमन की बात और है थोड़ी सी, क्या क्या बातें बतलाई मैंने? औपशमिक वाला ही गिरेगा, अनंतानुबंधी का उदय जरूरी है, और कितना? एक समय कम से कम और अधिक से अधिक छह आंवली, और मिथ्यात्व नहीं है और गिरते समय ही होगा। इतनी बातें हो गई यहां। चलिए इस सासाधन सम्यक दृष्टि को अनंतानुबंधी कर्म का उदय निमित्त कोई बातें नहीं, छोड़ दीजिए, सब छोड़ दीजिए।
आगे आ जाइए। मैं कुछ एक बहुत महत्वपूर्ण बातें हैं, मेरा तो मन था, मैं तो विचार तो ये करके आया था कि जो छह पॉइंट है ना, श्रद्धा गुण की पर्याय, क्योंकि ये जो सासाधन सम्यक्त्व की जो दशा है ये श्रद्धा गुण से रिलेटेड है। भाई श्रद्धा और चारित्र गुण की अपेक्षा से गुणस्थान कहे थे, बराबर। तो पहले से चार गुणस्थानों का संबंध दर्शन मोह की अपेक्षा से था, पहले से चार गुणस्थानों का संबंध। अब इसमें तो दर्शन मोह का कुछ नहीं दिख रहा दूसरे गुणस्थान में, इसलिए एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट में लिख सकते हैं आप, ये दूसरा गुणस्थान पारिणामिक भाव कहलाता है। चौदह गुणस्थानों में से एकमात्र दूसरा गुणस्थान ऐसा है जिस दूसरे गुणस्थान के लिए पारिणामिक भाव संज्ञा दी गई है। क्यों, प्रश्न खड़ा होता है। सुरेश भाई पूछ सकते हैं आप, आपने पूछा नहीं वैसे। क्या दूसरे गुणस्थान को पारिणामिक भाव क्यों कहा जाता है? क्योंकि पारिणामिक भाव उसे कहते हैं जहां उदय उपशम क्षय क्षयोपशम ना हो। तो सब यहां तो है ना, दर्शन मोह का नहीं है इसलिए ये पारिणामिक भाव है। दर्शन मोहनी का उदय भी नहीं है, दर्शन मोहनी का उदय उपशम क्षय और क्षयोपशम न होने के कारण दूसरे गुणस्थान को पारिणामिक भाव कहा जाता है। डवला में आई है सरे की चर्चा, बहुत इस तरह की बातें हैं। देखिए आप ये गोमट सार के आधार पर जो परिभाषा दी है, ये परिभाषा और देख लीजिए 89 पेज पर। प्रथमोपशम सम्यक्त्व के अंतर मुहूर्त काल में से, अब बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, 89 गाथा के नीचे मिल गया प्रमिला आंटी, मिल गया ना। प्रथमोपशम सम्यक्त्व के अंतर मुहूर्त काल में से जब जगन्य एक समय यह उत्कृष्ट छह आवली प्रमाण काल शेष रहे, उतने काल में अनंतानुबंधी क्रोध मान माया लोभ में से किसी एक कषाय के उदय में आने से सम्यक्त्व की विराधना होने पर श्रद्धा की जो अव्यक्त अतत्व श्रद्धानुरूप परिणति होती है उसको शासन या शासाधन गुणस्थान कहते हैं। बोलो क्लियर हो गई बात, इसका नाम दूसरा गुणस्थान है। आप नोट कर सकते हैं, अंडरलाइन कर सकते हैं याद रखने के लिए, ये सारी बातें बहुत महत्वपूर्ण है। दूसरे गुणस्थान के संदर्भ में नॉर्मली उदाहरण देते हैं इस तरह का कि ये दूसरे से कभी भी चढ़ता नहीं है जीव, दूसरे से कभी भी ऊपर नहीं जाता है। टूटते हुए फल का उदाहरण दिया जाता है। क्या मतलब, वृक्ष पर फल लगा हुआ है, अब फल वृक्ष से टूट गया अलग हो गया तो क्या होगा? बोलो, जमीन पर आ गया तो पहला गुणस्थान, और जमीन पर आने के पहले और पेड़ से टूटने के बाद जो अवस्था है वो दूसरे गुणस्थान की है। चौथे से तो गिर गया और पहले में पहुंचा नहीं, ख्याल में आई बात, पहले में पहुंचा नहीं लेकिन पहले में नियम से पहुंचने वाला है, इस कंडीशन को कहते हैं दूसरा गुणस्थान, सासाधन गुणस्थान। ठीक है, बहुत क्षणिक, इस छह आवली कितना सा, एक सेकंड का असंख्यातवा भाग है, सेकंड में संख्यात हजार कोड़ा कोड़ी आवलियां हो जाती है, असंख्यातवा तो नहीं कहें लेकिन संख्यातवा भाग है, हजारों लाखों करोड़ों हिस्से करें अपन एक सेकंड के, इतने हिस्से के अंदर वो आ गया पहले में चौथे से गिरने के बाद, इतना है। चलिए गमना गमन तो बहुत सरल है इसका, आप देखिए पेज नंबर 92 पर गमन कहां हो सकता है, गमन दूसरे गुणस्थान से गमन कहां होगा, एक ही है और कोई जगह ही नहीं है इसके लिए, दूसरे गुणस्थान से जाने के लिए कोई रास्ता ही नहीं है, तो गमन सिर्फ पहले में, बस इतना सा ये याद हो गया आपको, तो जरूरत नहीं है और कुछ बात करने की।
काल अपेक्षा से विचार भी था वैसे 92 पेज पर ऊपर, जगन्य काल, उत्कृष्ट काल और मध्यम काल जरूरत नहीं है। जगन्य काल कितना है? एक समय। उत्कृष्ट काल कितना है? छह आवली। मध्यम काल कितना है? एक समय से ज्यादा और छह आवली से कम, ठीक है ना, वो सब मध्यम काल। ये तो हो गया, एक एक सेकंड में होता है। देखो आप कितना, एक एक पेज सेकंडों में पढ़ लेते हैं अपन लोग, क्योंकि और कुछ बात ही नहीं है। आगे आ जाइए, आगमन कहां कहां से हो सकता है दूसरे में? अब आप ये कहेंगे साहब चौथे से हो सकता है, चौथे से तो होता ही है, औपशमिक सम्यक्त्वी चतुर्थ गुणस्थान वाले से तो होता ही है, लेकिन पंचम गुणस्थान वाला यदि कोई औपशमिक सम्यक दृष्टि हो, औपशमिक सम्यक तो पंचम गुणस्थान वर्ती होवे, क्योंकि अनादि मिथ्या दृष्टि जीव को पहले से चौथा भी हो सकता था, पहले से पांचवा भी हो सकता था, पहले से सातवा भी हो सकता था। तो औपशमिक होगा, क्षयोपशम होगा कि क्षयिक होगा? औपशमिक ही होगा। तो जो जीव पहले से पांचवी में गया है डायरेक्ट, औपशमिक सम्यक्त्व है कि नहीं है? और उपशम सम्यक्त्व कालांतर मूर्त का है, और कदाचित उसके वहां उदय आ गया। शर्त वही है, अनंतानुबंधी क्रोध मान माया लोभ में से किसी का उदय, शर्त वही है। कौन सी? ये औपशमिक सम्यक्त्व के अंतर्मूर्त काल में से मिनिमम एक समय और मैक्सिमम छयावली बचा हो, क्या और मिथ्यात्व में आने वाला हो और वहां से गिरे तो उसकी स्थिति बन सकती है। तो आगमन दूसरे गुणस्थान में आने वाले, दूसरे गुणस्थान रूपी स्टेशन पर पहुंचने वाली गाड़ियां, वो कहां कहां से आती है? चौथे से, पांचवें से और सातवें से। तो कोई गिरता ही नहीं है डायरेक्ट नीचे, सातवें से तो छठे में ही गिरता है गिरते समय, तो छठे से है? क्या तीसरे से दूसरे में नहीं आता? देखो एक सेकंड, इसमें और क्या है? औपशमिक सम्यक दृष्टि का देश विरत गुणस्थान से अर्थात व्रति श्रावक अवस्था से सीधे शासक गुणस्थान में आना बन सकता है। औपशमिक सम्यक दृष्टि का अविरत सम्यक यहां से भी हो सकता है, चौथे गुणस्थान से भी, और पहले पॉइंट में का प्रमत्त संयत गुणस्थान से भी, माने चौथे पांचवे और छठे इन तीनों गुणस्थानों से आ सकता है। हाँ बोलिए ना, क्या पूछना है जल्दी, मैक्सिमम तीन मिनट है मेरे पास में, बोलिए। 30 सेकंड निकल गए। नहीं आ सकता ना, सातवें के बाद में छठे में आना जरूरी है। जब तक छठे सातवें के अंदर झूलेगा नहीं, तब तक वो ना ऊपर जाएगा ना नीचे आएगा, झूला झूलना जरूरी है। एक बार झूले में बिठा करके जो राउंड ऐसे लगाते हैं ना, एक बार चला दिया उसको आगे, अब वो थोड़ा सा आगे बढ़ते रोने लगा, नहीं मेरे को तो उतारोगे भैया, आप तो चक्कर लगा करके आएगा पूरा, एक बार तो तेरे को झूलना ही पड़ेगा, बैठ करके बढ़ गया ना आगे, तो अब ये तो छठा सातवा तो झूलना ही पड़ेगा। तो फिर गिरते समय कहां से गिरेगा? कि सातवें से नहीं, क्योंकि सातवां गुणस्थान तो शुद्धोपयोग का है, शुद्धोपयोग से कहां गिरे? शुभ में आए और फिर परिणाम विकृत हो तो नीचे गिरे, समझ में आई बात? तो सातवें से छठवें में और छठवें के बाद गिर सकता है। क्यों हो गया? अंतर्मूर्त तो बहुत लंबा होता है, अंतर्मूर्त के असंख्यात भेद है, बहुत लंबा काल है। औपशमिक सम्यक्त्व का उत्कृष्ट काल जो है वो अंतर्मूर्त का, माने 48 मिनट मान करके चलिए, हजारों बार छठवें सातवें में झूल सकते हैं, तब तक भी औपशमिक सम्यक्त्व मेंटेन रहेगा, ठीक है। चलिए बस ये बातें थी, क्या साहब? तीसरे से नहीं आते, क्योंकि तीसरे वाले की जो स्थिति, तीसरे वाले की जो कल करेंगे ना चर्चा अपन, है ना, तीसरे से क्यों नहीं आते हैं, तीसरे से, तीसरे के लिए तो कल का काल है। कुछ एक और महत्वपूर्ण बातें हैं, एक मिनट लगेंगी बस उसके लिए। विशेष अपेक्षा से विचार कहा है यहां, इसमें कहा कोई जीव ऐसे होते हैं, कोई मुनिराज हैं,
ज्ञानी हैं समझ लीजिए आप, और वो रिद्धिधारी हैं। तो कहा जिनके तीर्थंकर कर्म प्रकृति का सद्भाव है, या जिनके आहारक शरीर और अंगोपांग कर्म प्रकृति का सद्भाव है, उन जीवों को दूसरा गुणस्थान नहीं होता। रिद्धिधारी जो है ना, आहारक दिक वाले, उन प्रकृतियों वाले, ये पेज नंबर 93 पर है, विशेष अपेक्षा विचार में दूसरा पॉइंट, पेज नंबर 93 विशेष अपेक्षा विचार दूसरा पॉइंट। नहीं गिरते, नहीं दूसरा नहीं होगा, नहीं क्षयोपशम भी हो सकता है उनके, हाँ गिर तो मतलब, लेकिन वो क्या दूसरा गुणस्थान नहीं होगा, क्या सेकंड नंबर पॉइंट, तीर्थंकर और आहारक दिक की सत्ता सहित जीव सासाधन सम्यक गुणस्थान में जाता ही नहीं है। आहारक शरीर और आहारक अंगोपांग नाम कर्म दोनों को आहारक दिक कहते हैं। बस ये पूरी वही चर्चा है, बस नहीं आता है, ये महत्वपूर्ण बात थी। फिर पेज नंबर 94 पर तीन नंबर पॉइंट दिया है, इसमें इसके पारिणामिक पने को सिद्ध किया है, मैं बात बतला चुका हूं आप लोगों को, समझा चुका हूं, ठीक है, बस यही था, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। इस तरह से ये दूसरे गुणस्थान का काल पूर्ण होता है। शेष तीसरे गुणस्थान की चर्चा हम कल करेंगे। कोई बात नहीं समझ में आए हैं तो कल आपके प्रश्न आमंत्रित हैं। चलिए धन्यवाद।